होने पर हम तरह तरह के दवाइयाँ व सिरप लेते हैं और कई सिरप में अल्कोहल तक मिक्स होता है जो हेल्थ के लिए बिल्कुल ठीक नहीं होता। दोस्तों, एक ऐसा फल है जो आपकी पुरानी खांसी को ठीक कर सकता है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सर्दियों में अक्सर लोग अमरूद खाने से बचते हैं क्योंकि इसकी तासीर ठंडी होती है जिसकी वजह से सर्दी जुकाम हो सकता है। पुरानी खांसी में आप पके अमरूद को 2 भागों में काट कर तवे पर भून कर खाएं। भुना अमरूद खाने से आपकी पुरानी खांसी ठीक होती है और साथ साथ आपकी भूख भी बढ़ती है।